हाय हाय। दो दिन पहले मैंने भाभी जी को मार्केट में देखा, किसी आदमी के साथ। थैंक्स फॉर कमिंग फॉर दिस प्रेस कॉन्फ्रेंस। दिस प्रेस कॉन्फ्रेंस इज बीइंग ऑर्गेनाइज्ड बाय द फेडरेशन ऑफ वेस्टर्न इंडिया सिने एम्प्लॉयज, विच कंसिस्ट ऑफ नियरली 24 एफिलिएट्स ऑफ वेरियस क्राफ्ट्स ऑफ द इंडस्ट्री। So it's a very important mother body of all the organizations, unions, various associations of the film industry, film and television industry both. So it consists of Indian Film and Television Directors Association, Western India Cinematographers Association, Screenwriters Guild of India, Western India Motion Pictures TV Sound Engineers Association, costumes, musicians, TV art production houses, art directors, Mahila Kalakar Sangh, Cine Still TV Motion Producers Photographers Association, Cine and TV Equipment Suppliers, Jib Association of India, Stunt Artists. So if you go through the entire list, this forms the entire force of the film and television industry and the entire entertainment industry. We together have called this press conference, and let me introduce you to people sitting with me. This is Mr. B.N. Tiwari. B.N. Tiwari is the president of Federation. Ashok Dubeji, he is the General Secretary of the Federation, and we have Gangeshwar Srivastav, he is the Treasurer of the Federation. They all head various associations which is part of this Federation. Now coming to the issue, the Federation, which consists of lakhs of workers belonging to different art, faculty, crafts, we have together taken this entire issue very seriously. Because we have dancers, we have costume, we have hairdress designers, everybody in this association. And we are really very concerned about the issues which have been raised in the industry. There have been issue of dignity, security of women, especially women working in the industry. Because there is an entire force of people working in this field of ours. Issues have been raised, there are a lot of victims which have come out in the open, and we are all very concerned about it, and we all support, the entire Federation supports the Me Too movement to protect the dignity and honor of women working in the industry. So we have taken a lot of steps now. We have had urgent meetings yesterday in IFTDA, the Directors Association. We have already drafted a notice which has been issued to Alok Nath, because Vinita Nanda is also a very respectable member of IFTDA. We have already issued a show cause notice to Vivek things, whatever is happening, is being very seriously taken by the Federation. Ab baat ye hai ki is cheez ko aage hum kaise badhaye, hum kis tarike se ये सोचे कि काम करें कि हमारे इंडस्ट्री में जो महिलाएं काम करती हैं, जो लड़कियां काम करती हैं, जो स्मॉल टाउन से आती हैं, बाहर देशों देश के विभिन्न कोनों से आती हैं, उनकी सिक्योरिटी किस तरह हो। तो जब हमारी सुबह फेडरेशन की मीटिंग हुई जिसमें सारे मेंबर्स डिफरेंट फैकल्टी के थे, तो दो तीन इंपॉर्टेंट डिसीजन हम लोगों ने लिए। एक ये कि इमिजिएटली एक वुमेन रिड्रेसल कमिटी फेडरेशन में बैठेगी, जो हर एसोसिएशन के जो वुमेन मेंबर्स हैं वो उसके हिस्सा होंगे, वो उसके रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे उस वुमेन रिड्रेसल कमिटी में। उसमें हम जितने भी जो ऑफिस बेयरर्स हैं वो भी होंगे, और केस टू केस वी विल एड्रेस दैट इशू ऑफ दैट पर्टिकुलर पर्सन हु हैज कम विद अ कंप्लेंट। उनकी जो आइडेंटिफिकेशन है ये जरूरी नहीं है कि हम उसको ओपन करें, वो उस पर डिपेंड करता है कि वो चाहते हैं पब्लिक में आना या न आना। वो चॉइस उस मेंबर का होगा, उस आर्टिस्ट का होगा कि वो ओपनली आना चाहे, ओपनली नहीं आना चाहती है उसकी पूरी जो सीक्रेसी है वो हम लोग मेंटेन करेंगे। हम पूरा लीगल सपोर्ट देंगे उनको, वी विल हायर लॉयर्स टू गिव टोटल सपोर्ट टू दीज पीपल टिल द कोर्ट। अल्टीमेटली जहां तक पनिशमेंट का सवाल है, पनिशमेंट हमारा फेडरेशन हमारी एसोसिएशन सिर्फ एक कर सकती है कि हम उसको बॉयकॉट कर सकते हैं। फॉर इंस्टेंस एक बंदे ने अगर ऐसी हरकत की है, जब तक
कोर्ट का ऑर्डर नहीं आएगा, जब तक लीगल जो फॉर्मेलिटीज नहीं होती है, हम यह कर सकते हैं। फेडरेशन तिवारी जी और अशोक जी गंगेश्वर भी कहेंगे आपसे कि जितने भी ये हमारे यूनियंस हैं वो उसके साथ काम नहीं करेंगे। अगर लगता है हमें कि ये सीरियस मैटर हुआ है एंड विद द डिसीशन ऑफ दैट मेंबर हु हैज बीन अ विक्टिम, विद टेकिंग हर इनटू कॉन्फिडेंस और हिम टू कॉन्फिडेंस, बिकॉज विक्टिम आदमी भी हो सकता है और औरत भी हो सकती है, सो वी आर नॉट ट्राइंग टू यू नो जनरलाइज ऑन वन पर्टिकुलर थिंग। वी हैव केसेस वेयर मेन ऑल्सो हैव बीन मोलिस्टेड, दे ऑल्सो हैव बीन ह्यूमिलेटेड इन द इंडस्ट्री। तो ये लीगल मैटर्स, कॉन्फिडेंस बिल्टअप जो है वो कॉन्फिडेंस बिल्टअप हम जो है वो सीरियसली इसको ले रहे हैं और धीरे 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 इस पूरे मुद्दे को एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सॉलिड तरीके से इसको लेंगे। नेक्स्ट स्टेप में वी आर इंक्लूडिंग, वी आर अप्रोचिंग ऑल द प्रोड्यूसर्स बॉडी, इम्पा, गिल्ड, IFPTC, और एक जनरल कंसेंसस ऑफ द इंडस्ट्री विल बी फॉर्म्ड। वी विल अप्रोच टॉप डायरेक्टर्स, वी विल अप्रोच टॉप प्रोड्यूसर्स, आर्ट डायरेक्टर्स, एक्टर्स फॉर दैट मैटर, एंड वी विल सिट टुगेदर, वी विल हैव सेमिनार्स। जितने भी जो विशाखा कमेटी के लॉज जो लगे हुए हैं उस लॉ के तहत हम लोग कमिटियां बनाएंगे और हम लोग इस चीज को बहुत सीरियसली लेंगे। We are going to request the producers. We are going to request the producers कि late night हमारी जब shootings होती हैं और लड़कियां औरतें हमारे यहाँ काम करती हैं, जैसे junior artists हैं, costume designers हैं, actors हैं, actresses हैं, उनकी responsibility late night shootings में उनके घर तक पहुँचने की सारे production houses और वो unit के जो लोग हैं उनकी होगी। We will see to it not a girl or a woman will not travel alone to the house or to the place where they want to go. ये हमारी कोशिश होगी and it's a very sincere effort. It will be a very sincere effort from the entire, all the bodies of the industry, because the entire industry doesn't want this to happen. और हम ये बात और भी कहना चाहेंगे जो हम बहुत important समझते हैं कि कृपया करके please हमारी entertainment industry को demonize मत करिए। ये इंडस्ट्री में लाखों लड़कियां महिलाएं आज भी काम करती है, डिग्निटी के साथ करती है, इज्जत के साथ करती है। ये गलत चीजें हुई हैं, हम उसको फाइट करेंगे, इसमें कोई डाउट नहीं है और ये हमने बहुत सीरियसली इस बात को लिया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। सो लेट अस क्रिएट अ काइंड ऑफ एन एटमोसफियर वेर द वर्किंग कंडीशन आर गुड, वेर एवरी वुमेन, एवरी गर्ल, every man feels protected. Protection of dignity and honor of women fraternity working in industry is our responsibility, and with good intentions, with honest intentions, we are quite sure that the federation, which is a huge organization under which lakhs of people members are there, we all today promise, we all today take a vow that we will see to it that this nuisance, this cancer, this disease which is spreading in our industry is treated upon, is operated upon. This is the basic things. I will request Tiwari ji, the president, to speak whatever is left. Tiwari ji, दरअसल ऐसा है कि हमने एक अवेयरनेस सेल बनाया है, लीगल सेल है हमारा, और उसके अंतर्गत जो है हमने चार, हमारे तो लोग है ही हैं जैसा कि अशोक जी ने बताया, चार लड़कियां भी रखी जाएंगे औरतें जो उससे कनेक्टेड हैं एसोसिएशन से, वो सारे मिल करके हम सेट पर जाएंगे, हर सेट पर जा करके अपने मेंबरों से मिलेंगे, उनके अंदर एक अवेयरनेस लाएंगे, उनको कॉन्फिडेंस भी लाएंगे कि वो अपनी बात, अपनी कंप्लेंट, यदि उनको किसी भी तरह का हरेसमेंट हुआ है या हो रहा है, दिक्कत हो रही है, तो वो हमसे खुलकर बात कर सके, क्योंकि उनको लगता है कि हम किसको अप्रोच करें। तो अप्रोच करने के लिए हम खुद जाएंगे हम लोग सेट पर और जाकर के उनसे बताएंगे कि हम क्या करने जा रहे हैं, हमारी उपयोगिता जो फेडरेशन की है उसको आप किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम को आप, हमारे ये नंबर हैं, आप फ़ोन करके डायरेक्ट भी बता सकते हैं, जो आदमी भी इसके खिलाफ जा रहा है, जो भी आपको तकलीफ दे रहा है, उसका बायकॉट करना, उसको, उसके साथ कोई भी काम नहीं करेगा। हमारे 5 लाख वर्कर हमारे साथ हैं, हमारे साथ इतनी एसोसिएशन, 24 एसोसिएशन है,
तो जिसका फेडरेशन बायकॉट करती है, नॉन कोऑपरेशन जिस पर इशू करती है, उसके साथ कोई भी काम नहीं करता, क्योंकि हम उसको एक कैंसर समझकर उसको सोसाइटी से बाहर कर देते हैं। तो एक बहुत बड़ा पनिशमेंट होता है, आदमी की रोटी बंद होती है। उसके बाद कोर्ट है, कचहरी है, आपका पुलिस स्टेशन है, वहाँ जैसा अभी आपको पहले बताया गया है कि वकील से लेकर के जो भी खर्चे होंगे वो भी करने के लिए हम लोग तैयार हैं, मगर उस चाहे लड़का है या लड़की, उसको न्याय दिलाने की कोशिश की जाएगी। हमारी सबसे बड़ी लड़ाई इस समय गवर्नमेंट के साथ चल रही, पार्लियामेंट कमेटी के साथ हम लोगों की अभी मीटिंग हुई है, कंटिन्यू चल रहा है। लॉ जो हमारा है उसको चेंज करा रहे हैं, सिनेमा एक्ट जो है उसको टोटल बदला जा रहा है, और इसके अलावा भी जितनी चीज़ें हैं, सिक्योरिटी की चीज़ें हैं, बच्चों के ज़्यादा देर तक सूट करने का है, उनको घर नहीं छोड़ा जाता है प्रॉपर, उनको खाना नहीं मिलता है, हेल्थ एंड सेफ्टी की जितनी बातें हैं वो सब हम लोग कर रहे हैं। ये भी मैटर हमारे लिए बहुत बड़ी अहमियत रखती है, क्योंकि हमारी भी फैमिली के लोग सिनेमा से जुड़े हुए हैं, चाहे वो आदमी हैं चाहे औरतें हैं, उनकी सुरक्षा करना, क्योंकि मदर बॉडी होने के नाते हमारी एक बहुत बड़ी ड्यूटी बनती है। और ये बातें कब शुरू हुई, कहाँ से शुरू हुई, कितने साल से हुई हैं, वो कोई मायने नहीं रखता है। आपको तकलीफ़ है, आप फेडरेशन को अप्रोच करते हैं, फेडरेशन आपके साथ खड़ी है, चाहे आप कोई भी हैं। मैं तो यहाँ तक बोलता हूँ कि यदि वो हमारा मेंबर नहीं है और विक्टिम है, उसके साथ भी फेडरेशन खड़ी रहेगी, क्योंकि वो ज़रूरत महसूस करता है कि उसके करती है कि उसके साथ फेडरेशन का सपोर्ट होना चाहिए। The biggest advantage with this federation is that it has a fantastic manpower. It's a force to reckon with. तो जब आपके पास ताकत है तो बहुत आसान है चीज़ों को बदलना, और चीज़ों एक किस्म का फियर क्रिएट करना इंडस्ट्री में, कि हम किसी की भी बेइज्जती या किसी की भी किसी के एरोगेंस का शिकार किसी को होने नहीं देंगे। ये डिसाइडेड है, सारी एसोसिएशन, सारा फेडरेशन जो है आज इस प्रतिबद्ध में है कि हम किसी के एरोगेंस या किसी की दादागिरी हम चलने नहीं देंगे। आप बड़े आदमी होंगे, आप पावरफुल आदमी होंगे, लेकिन आपके सेट पे जो काम कर रहा है या कर रही है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसकी इज्जत, उसकी रिस्पेक्ट जो है, उसकी डिग्निटी जो है, उसका ऑनर जो है, वो उन लोगों के की रिस्पॉन्सिबिलिटी है जिनके साथ वो काम कर रही है, जिनके आगे वो काम कर रहा है। सो द प्रोटेक्शन इज वॉट इज गोइंग टू बी द बेसिक प्रमाइज और वट एवर वी डू। ये जो यहाँ पर बोर्ड लगा है, द ऑफिस एज फीमेल एम्प्लॉयज हु आर लाइकली लाइक योर सिस्टर्स एंड डॉटर्स प्लीज रिफ्रेन फ्रॉम यूजिंग अब्यूजिव लैंग्वेज, ये आज का बोर्ड नहीं है, ये 5 महीने पहले लगाया हुआ है। तो आप लोग ये मत समझना कि ये चक्कर हुए तो बोर्ड लगाए। सो हाँ, एक सेकेंड अशोक दुबे जी जनरल सेक्रेटरी, आप शुक्रिया। अशोक पंडित जी हमारे चीफ एडवाइजर है, उन्होंने सब बातें बता दी तिवारी जी ने। हम एक ही पहल करेंगे कि ऐसा कोई भी व्यक्ति जो इसमें कल्पित पाया जाता है उसको हम पूरी फेडरेशन से बायकॉट करेंगे। हमारे जो भी मेंबर हैं हम सबसे रिक्वेस्ट करेंगे, और उन्होंने खुद कहा है कि अगर ऐसा व्यक्ति इंडस्ट्री में है तो हमारे पूरे वर्कर्स उसके साथ काम नहीं करेंगे, चाहे हमारे सेटिंग वर्कर्स हो, चाहे डायरेक्टर हो, चाहे कैमरामैन हो, जो हमारे 5 लाख वर्कर्स हैं। बाकी अशोक जी ने तो आपसे सब बता दिया। अच्छा, दूसरा एक और रिक्वेस्ट है कि आपके माध्यम से मैं भेजना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ कि इसका मिसयूज नहीं होना चाहिए। जानबूझ करके किसी दुश्मनी की वजह से, किसी नाराजगी की वजह से, किसी काम न मिलने की वजह से, क्योंकि 80% जो है चीज़ें ऐसी आती हैं जिसमें कि हमको काम नहीं दिया गया, हमको बुलाया गया, हमसे ये नहीं हुआ, तो आपने ब्लेम लगा दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि इसको बदले की भावना में अप्रोच न किया जाए। जेन्युइन है, फेडरेशन आपके साथ है, हम सारे आपके साथ हैं। जेन्युइन नहीं है, आप एक मौके की तलाश में कि चलो उसका नाम ले लो, इसका नाम ले लो, वो कर दो, तो उन चीज़ों पर भी व्हाट तिवारी जी इज ट्राइंग टू से एक्चुअली इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, कि हमारी जो कमेटी बैठेगी, जो वुमेन रेडिशनल कमेटी होगी, हम सब एनालाइज करेंगे प्रॉपरली, देर बी अ प्रॉपर यू नो इन्वेस्टिगेशन टू द एंटायर थिंग, और डेफिनेटली इस पूरे इसको जो पूरा माहौल बन रहा है, किसी भी अपने पर्सनल एजेंडा को लेके अगर हम देखेंगे कि भैया ये अपना पर्सनल एजेंडा से किसी को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, झूठ है, गलत है,
उसको वी विल बी वेरी थॉटफुल अबाउट इट. सो इट शुड नॉट बी मिसयूज्ड. जो दिस 5 लाख वर्कर्स हु आर स्टैंडिंग बाय यू, दिस पावर शुड नॉट बी यूज्ड फॉर ब्लैकमेलिंग एंड फॉर मिसयूजिंग दिस थिंग. बट वी आर वेरी श्योर कि जब कोई आता है, कोई विक्टिम है, जब तक उसको तकलीफ नहीं हुई तब तक वो नहीं आएगा. इट्स अंडरस्टूड यू नो फॉर दैट मैटर. और पता चलता है कि कौन सच है कौन गलत है. सो टोटैलिटी में गंगी सर आप बोलोगे, आप बोलोगे कुछ टोटैलिटी में टू सम इट अप विद ऑल योर सपोर्ट द मीडिया हु इज ऑल्सो हैव फॉलन इन टू दिस लाइन ऑफ यू नो एक्विजिशंस. लेट अस ऑल टूगेदर फॉर्म an atmosphere, an healthy atmosphere. Let us start respecting each other, let us protect each other and see to it that we, being in a seat of power, we don't misuse that power and not humiliate anybody because that person is junior to you and you think that you have a right to keep your hand on her or him and use any kind of language or misuse your power. So we are going to fight this arrogance of a power centric notion of people. We are going to see to it that the arrogance and the power of such people will not be allowed in this industry. जो भी गलत पाया जाएगा हमारी पूरी फेडरेशन उसके खिलाफ रहेगी, और जो लोग भी सही हैं अगर फेडरेशन में आता है तो हमारी पूरी कमेटी मिलकर के उसको साथ देगी. अगर जो सही है उसके साथ, कोई भी गलत आरोप लगाएगा उसके साथ में नहीं. अगर हम लोग भी अपनी जो कमेटी है उसको इंक्वायरी करेगी, अगर लोगों को लगता है कि उन्होंने सही अप्रोच किया और सही बातें हैं, तो हम लोग पूरी कमेटी उसका साथ देने के लिए तैयार है. क्वेश्चंस Stop working with these two men. See, we have already issued show cause notices to both of them. And we have issued show cause notices to both of them. The federation and respected bodies have already issued notices. We have given them a week, 10 days time to respond. And if they don't respond, then the next step will be what we told you. It's as simple as that. Then we'll ask our people not to work with them. And automatically things will happen. And then the legal course, whatever help such people with, the entire federation will support them on the legal front also. That's as what I told you. So what does the notice essentially say? If you can shed some light, if it has context, if you send it to Alok Nath also, what does the notice essentially say? The notice very simply says that accusations and issues have been raised by a particular victim. We want your response to this entire accusations hurled on you. What have you to say? If he doesn't respond to, because we have to hear the other side also, you know, and if he doesn't respond within 10 days time, the federation will boycott him. It's as simple as that. Committee, yeah. सबके लिए. That's what I said. It's not a gender bias kind of a thing. क्योंकि दोनों साइड होता है. तो हम एक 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 इंप्रेशन देना चाहते हैं कि जो भी विक्टिम किसी भी किस्म का हो, वेदर इट इज मोलिस्टेशन, वेदर इट इज यू नो बीटिंग और वट एवर यू नो रॉन्ग थिंग्स अगेंस्ट एनीवन, दिस फेडरेशन इज स्टैंड बाय. हमारे इनहाउस लॉयर्स ऑलरेडी हैं. हमारे फेडरेशन में इनहाउस लॉयर्स ऑलरेडी हैं, वो आर ऑन आवर पेरोल. सो दीज लॉयर्स विल बी यूज्ड टू हेल्प all these complainants to form. देखिए, legally strong होना बहुत जरूरी है. हमारा paper work correct होना चाहिए. हम emotionally इन चीज़ों को handle नहीं कर सकते. Ultimately courts में सारी जो law enforcing agency, ये banana paper लिखते हैं ही नहीं, ultimately prove करना पड़ेगा. तो अगर वो शख्स के paper work correct हो, legally वो correct हो, drafts correct हो, उसके लिए federation will give them total manpower, facilities. They can come here, they can sit with the lawyers, we'll call the lawyers, we'll call people who जो लोग पढ़े लिखे लोग हैं उनके साथ बैठेंगे. जैसे इफ्रेडा में सपना भाई, मारे जोशी है, प्रियंका है, ऐसे डायरेक्टर्स हैं जो साथ में बैठने के लिए काम करने को तैयार है. उसी से फेडरेशन में भी इफ्रेडा इज ए पार्ट ऑफ फेडरेशन. सो ऑल इस, आज तो डायरेक्टर एसोसिएशन में, आज असिंटा है या एक्टर एसोसिएशन, टुमारो द सेम थिंग कैन हैपन विद हेयर डिजाइनर, इट कैन हैपन विद कॉस्ट्यूम डिजाइनर, इट कैन हैपन विद डांसर. जितने भी यूनियंस हैं, दे आर पार्ट ऑफ द फेडरेशन. ऑल ऑफ देम
working in this industry ultimately are under the federation. So it's a very important decision taken by the federation, and it is a kind of a fierce psychosis which will be created by the federation that we are not going to allow any misconduct by anyone or anyone for that matter. So it's as simple as that. Any notice issued to Vikas Den, the director? Yeah, and we issued. Aloknath, it is already issued by IFPEDA. Tino ko notice diye na, Nanaji ko. Tino. All. Sir, woh music abhi kar raha hai. Which body has sent it to Nana Patekar and Vikas Bhel is lifted? I can understand Nana. Vikas Bhel is IFPEDA. Nana already Sinta has sent the notice. Is again a part of the entire group. And individual association, jiska woh member hai, which is part of the federation, will individually send. Ultimately, it will come to the federation. So we can't cross each other's line. IFPEDA cannot send a notice to somebody who is not part of my association. But totality mein the federation is coordinating the entire issue very, very seriously. Like in the case of Mr. Nana Patekar, like Lakshmi Dutta has alleged that he's even complained against the likes of Ganesh Acharya, the producer as well. Choreographer. So individual association, we have just had a meeting in the morning today. So all these people jinke against accusations hai, in the next 24 hours jinke paas notices nahi gayi hai, sabke paas jayenge notices. So it took some time for us to coordinate ourselves and to understand, you know, we are not used to it, to seep in the entire issue. And they are supposed to come and explain. We are not saying that you have committed a crime. We have to give an opportunity to the other side also, and if they don't approach, if they don't come forward, then the federation is total capacity to boycott such people who are not responding to our notices and our calls. Earlier also something of this sort happened jab aap logon ne wo strike wagera sab bulaya gaya tha for long hours, logo matlab for people walking long hours in the industry. To is bar, say for instance you kind of do, I mean, send a notice to someone and he wields his own power with the people in the industry and they sit together and later on pata chalta hai ki nothing is going on, I mean I am not really bothered about the WIC notice and they guys are working. Let's be positive, we are there now. हमारा भरोसा करो यार, इतना नहीं भरोसा करो। नहीं नहीं, एक चीज़ और जान लें कि कितना बड़ा भी नाम हो, फेडरेशन ने अभी डिसाइड कर लिया है, चाहे जो भी होगा उसके खिलाफ एक्शन लेना है तो हम लेंगे। हमारे लिए सब बड़े हैं, कोई छोटा नहीं है। हमारे लिए सब बड़े हैं। एवरीबॉडी इज बिग एंड पावरफुल एज दे आर। सो फॉर दिस फेडरेशन और फॉर द एसोसिएशन, नोबडी, देखो नोबडी एज फार सच केसेस आर कंसर्न, ऐसे हादसों में कोई बड़ा छोटा नहीं होता है। जिसके साथ गलत हुआ है हम उसके साथ खड़े, और जिसने गलत किया है हम उसके अगेंस्ट है। सिंपल है। सर, कमेटी के जाने में देर तो नहीं हो गई थी? जी जी, ये फेडरेशन जो डिसीजन लिया है कि हम वुमेन्स कमेटी बनाएंगे, कहीं देर नहीं होगी कमेटी में? देर कभी नहीं होती है। कमेटी पहले भी थी मगर उसके पास कोई केसेस नहीं थे। कोई आए नहीं सामने जो बेटा कुछ टाइम दे दो ना हम लोग को भी काम करने के लिए। ये तो हम और आप एक ही है ना। आपके मीडिया में भी बहुत सारे लड़कियों ने शोर उठाया, आपने बनाया क्या एडिटर्स कमेटी उन जर्नलिस्टों के खिलाफ या उन डिप्टी एडिटर्स के खिलाफ? सो वी अभी अगर हम आपस में क्रिएट करेंगे दोनों इश्यूज डिफरेंट बॉस। सबसे बड़ी बात जान लीजिए, सिनेमा इंडस्ट्री में लेडीज और जेंट्स में बराबर का रखा जाता सोच हम लोग रखते हैं। हम लेडीज को कभी भी डाउन नहीं समझते हैं, कमजोर नहीं मानते हैं, वो भी उतनी ही पावरफुल है जितना आदमी है। सॉरी कि जिसके साथ तकलीफ हुई है वो कमजोर हो जाता है। अब हम जितने भी आप बैठे हैं, वी आर ऑल फ्रॉम द फैमिली, द रिक्वेस्ट इज फ्रॉम द फेडरेशन, लेट अस ऑल टुगेदर, डोंट रेज अ फिंगर ऑन ईच अदर एंड टुगेदर फाइट दिस मेनस व्हिच इज अ बिग, इट्स अ मेंटल डिजीज व्हिच हैज टू बी क्योर्ड। वी हैव सीन वुमेन बीइंग, यू नो, ऑल ऑफ अस, वी सी हाउ पब्लिक ट्रांसपोर्ट वुमेन आर बीइंग मोलेस्टेड इन आवर होम होम्स, हाउ रिलेटिव्स मोलेस्ट आवर ओन गर्ल्स एट होम, देयर आर सो मेनी केसेस इन द मार्केट। सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज लेट अस रिस्ट्रिक्ट, नॉट रिस्ट्रिक्ट आवर सेल्फ to fight this menace on a very minuscule or a very frivolous way. It's a serious matter, it's a serious issue, and federation, the people from the industry,
Today, Guild also had its meeting. Empire is going to have a meeting. Empire is already issuing a press release where they are going to. So the atmosphere which has been created by all the film bodies and all the film associations, I think that should be welcomed, you know, and that should be. यार रवि मैं क्या बोल रहा हूँ रवि मैं क्या बोल रहा हूँ पिछले मुर्दों को मत उठाओ मत खालो मैं खाली एक ही चीज बार बार बोलता हूँ ये अभी हुआ है पहले नहीं हुआ अब क्यों हो रहा है अगर आप उस लाइन में जाएंगे ना तो चीजें हम वील फील डिस्करेज सो माई रिक्वेस्ट यू इज प्लीज एनकरेज द एंटायर फेडरेशन एनकरेज ऑल द फिल्म बॉडीज एंड लेट अस ऑल मूव टुगेदर टू फाइट दिस मेनेस यार 2008 में क्यों नहीं हुआ 2007 में क्यों नहीं हुआ 2008 में मोदी जी प्राइम मिनिस्टर नहीं थे यार तो उसका क्या है व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि इट्स अ मिनिस व्हिच ऑल बोथ ऑफ अस ऑल ऑफ अस हैव टू फाइट टुगेदर और हम इस बात को बहुत ऑनेस्टली बहुत पॉजिटिवली ले रहे हैं इसको सो लेट अस नॉट गेट इनटू द यू नो फिंगर रेजिंग कि आपने तब नहीं किया इसमें आप लोगों का सपोर्ट चाहिए हम लोगों को और है एवरीथिंग हैज कम अप बिकॉज़ ऑल ऑफ आगे बढ़े ऑल ऑफ अस हैव टुगेदर गॉट इनटू इट यार द एंटायर मीडिया द फिल्म बॉडीज The associations, today Amir had a meeting in the days. So what I'm trying to say is ki, to sum it up, let's all fight this menace together. Federation is all together, all the bodies, you have the list, it's entire industries here. So industries doesn't consist of six or seven top producers or six, seven top stars. This is the industry which we are talking about. See the list, all these people, all these associations form the film industry, the television industry. So don't underestimate the power of these four people and the entire federation which has stood up. This has never happened. This federation is a body which stood against the Padmavat bagging, all the feature films who have been, you know, in trouble. So this is the power of the federation. We need your support. We need your help. We need you by our side. We are with you. Let us all together operate and this cancer. Let us create a fear psychosis. मैं अगर किसी के साथ बदतमीजी करने की कोशिश करने की सोच भी रहा हूँ इतना डर पैदा करो इंडस्ट्री में कि वो 10 बार सोचेगा और पीछे हट जाएगा Yes. We have to create a fear psychosis. And I'm telling you, mark my word, we have taken it very seriously. This federation today takes a vote that nobody will dare to look or even try to think or do something wrong to anybody in the industry. We have that power and we'll do it. How do you justify this message which was received by a lot of media persons from your number calling Tanushree a mastermind to gain publicity? Who? Sir, a message circulated on journalist groups, various groups, in your name, calling Tanushree a mastermind. My name? Yes, sir. I have, as far as Tanushree Dutta's case is concerned, I have my own reservations and I want Nana Patekar to be heard. That is the only thing. If something wrong has happened to her, it's proved. And we are standing by her. We are all saying we are standing by any victim for that matter. And we are also saying that if this thing is misused, we will fight against that also. So Dr. Sarang also has a point of view. Nana Patekar also will come out in the courts. But not supporting Tanushree Dutta is absolutely a wrong thing. Any victim, we are with them. It's as simple as that. अरे मेरे नंबर से कैसे आ सकता है? मेरे नंबर से कैसे आ सकता है? प्रूफ करके दिखा दो मेरे नंबर से है। सर आपने बदतमीजी की बात की जो अनफॉर्चुनेटली जो इतने सालों से जो इंडस्ट्री में एक और एक टेल जो है वो है कास्टिंग काउच का। तो देयर ऑब्वियसली वी कैन मेक इंडस्ट्री ऑफर्स। देखो यार मैं ये बोल रहा हूँ अगर आप कास्टिंग काउच की बात कर रहे हो तो वो सारी इंडस्ट्रीज में कास्टिंग काउच है यहाँ पर सोफे होंगे वहाँ पर बेंचेस होंगी सो लेट अस नॉट डिमोनाइज दिस इंडस्ट्री सो व्हेन वी हैव टेकन दिस वाउच दैट वी आर हियर टू प्रोटेक्ट एंड द टाइम हैज कम एनी काइंड ऑफ इनजस्टिस टू वुमन और अ मैन विल बी फॉट विद अ लॉट ऑफ सीरियसनेस इट्स एज सिंपल एज दैट You see, देखो हमारी जो 24 बॉडीज हैं 24 बॉडीज में से तीन तीन रिप्रेजेंटेटिव हर बॉडी से होगा एंड देर बी अ मिक्सचर ऑफ मेन एंड वुमेन बोथ ओके सो एवरी एसोसिएशन रिप्रेजेंटेटिव्स
will be there in that committee. So suppose ek dancer ke sath hua hai, khuda na khasta, to uski association bhi represent kar rahi hai usko, to dancer jo protect feel karegi ki meri association bhi yahan par hai. So all the 24 associations which are part of this federation will be part of this committee. Three people from each association. So 3 into 24 will be part of this committee. So whenever there is a situation like that, there will be more than 50 to 60 people sitting so that person gets confidence. So it's not only two or three people, it's the entire federation which is standing by her or him. क्योंकि problem क्या होता है कि federation में direct कोई भी member approach नहीं कर पाता, पहले वो अपने association को जाता है, तो association के भी लोग उसमें रहेंगे ताकि वो अपने आदमी को पहले बताएं, घर में पहले बताते हैं ना कोई problem होता है तो वहाँ बताएगा, वो लेकर हमारे पास आएंगे और हम right way इस पर काम करेंगे. हम लोग बेली बहुत ही पॉजिटिवली इस पर काम कर रहे हैं और बहुत हर्ट हुए हैं हम लोग जो लोगों ने कहा है सब बात. Fantastic. मैं क्या बोल रहा हूँ यार, मैं तो खुश हूँ, तेरे से नाराज नहीं हो सकता मैं कभी. थैंक यू डियर, थैंक यू वेरी मच.